बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करदा तुसीं खुश और खुशहाल होवोगे। उत्थे जी बेले जिहड़ा टायर साडा पाट गया सी ना हैं, ते मैं वीडियो तुहानूं दिखाया भी सीगा। ते कल जी असीं पवा लिया नवें टायर। ये टायर आया जी अल्लाह खैर करे 1,30,000 दे है जी। क्योंकि फिर एक टायर जो पाड़ जाता ना वो फिर जी रनिंग होंगी आ वो फिर बराबर नहीं रही गड्डी की, जिन्हों घसाई कहते हैं। तो वो फिर दोनों ही पाने पैंदे ने। ये मैं पहली जी कंपनी जो टायर फटिया सीगा वो सी डनलॉप, ये हैगी आ डबल कैन दे अपना टायर मैं पवाए ने है, दो नवे बिल्कुल जी नवे हैं जी। तुसीं देख सकते हो। तो वो जोड़े वो नाल दा जोड़ा दूजा टायर सी वो असीं रख लिया स्टपनी नूं। यह स्टपनी है जी, स्टपनी नूं ला लिया, वो भी साडा नवां टायर हो गया माशाअल्लाह हैं। तो ट्रक नगरी चैनल नूं सबसक्राइब और लाइक जरूर कराया करो, दुआवां याद रखो। मैं कहा भी अपने भैन भाइयों नाल शेयर कर देवां भी यह दो टायर असीं कल इंशाअल्लाह ताला अपना कल वीडियो नहीं बना सके, मेरा मतलब टायरां दी। मैं कहा चढ़ाए हुए टायरां दी तुहानूं मैं दिखा देवां भी यह कल अल्लाह खैर करे असीं यह टायर पवाए सीगे माशाअल्लाह। अज फिर लद्दांगे जी इंशाअल्लाह ताला, बैठे हैं हुण अड्डे दे विच ही आए हुए हैं इंशाअल्लाह। फिर असीं लद्दांगे, माल निकलिया तो अल्लाह खैर करे असीं फिर हैदराबाद दा फेर लद्द जाना वा। हुण माशाअल्लाह साडी गड्डी रेडी है इस टाइम, धवा के ग्रीसां करा के डीजल की टैंकी फुल करा के ते अपना इंशाअल्लाह ताला सारा कुछ करा के फिर इंशाअल्लाह रेडी है गड्डी साडी इस टाइम। ट्रक नगरी चैनल में सबसक्राइब और लाइक जरूर कराया करो, दुआवां याद रखो है जी। फिर इंशाअल्लाह मिलांगे थोनों नैक्सट वीडियो यह थोड़ी जी हवा जी पैंदी सी, मैं भाई वारस नूं कहा सीगा भी आ थोड़ी जी ना अगे अगे आ टेपां जियां ला दे, आ टेपां ला रहे ने बैठे आ देखो ठीक है। मैं कहा टेपां जियां ला दे यार, वो फिर हवा पैंदी सी ना सीधी जालियां नूं, गर्मियां नूं खोल लांगे क्योंकि हुण ठंड वा, ठंड करके ना माशाअल्लाह कर रहे ने, ला रहे ने, आ बैठे आ उत्ते। मैं कहा ला दे यार, ये आ भी चलो कैबन च होर थोड़ी जी गरमैश जी हो जाएगी, नहीं तो हवा पैंदी सी इत्थों सीधी डायरैक्ट है जी। तो इंशाअल्लाह ट्रक नगरी चैनल सबसक्राइब और लाइक जरूर कराया करो, दुआवां याद रखो। फिर इंशाअल्लाह मिलांगे किसी नैक्सट वीडियो दे विच। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, भी अमान अल्लाह।